Good evening, everyone. I hope you're able to see me. And here we go with the live session on understanding a self-assessment tool, which will help us take the right decision related to our career. So I'm just waiting for a minute for more people to join in before I kick off my session. Okay, my voice is clear. Great. Okay, friends. Well, first of all, I would like to thank Calorex Group, which has, people from whom have invited me to interact with you, share with you my thoughts on Facebook Live. And I thought just looking at my face, you people may not, appreciate spending a lot of time. So what I have done is I have prepared a presentation, which I am getting on to live screen share with all of you. And I'm sure you will, be able to understand go through this self-assessment tool, which I am sharing with you in a better way. So I thought it is better if I parallel to my video, I am also in a position to share a presentation, which will help all the parents, all the children understand the complete, points which I wish to put across to you guys today. So Calorex Group hosts today's session, which I have named as Self-Assessment Tool for Right Career Selection. My name is Mohit Mangal. I'm a career counselor and I'm author of Career Guide 2020, which is recommended by CBSE Delhi and has been sent to all the CBSE schools pan globe. Today, I'm going to talk to you about three things. One, I'm going to talk to you about self-assessment tool for children who are studying in grade 9, 10, 11, 12. With this assessment, you will be able to understand what is the orientation of your child. And if the children are attending this session, they will be able to understand what are their own orientations. And based on that, they will be able to decide that which particular type of degree courses they should go for. Also, I will share with you the degree courses which are available to students, across different streams. I have tried to pick up approximately, 17 different streams through which you can go through, your graduation. And across streams, I have tried to incorporate some national level entrance exams for different verticals, which you are, going to see, right? So I am getting some responses from a lot of people. Thank you so much, those guys who have already joined in. We'll have more people coming in. You can, whatever are your questions during my presentation, during my talk, please feel free to keep that question ready with you. Once I am finished, you can please post your question in the comment section below. I will try to go through all the comments one by one and answer to all your queries live, right? So let's start with my little bit personal story. This will give you my introduction also. And it will also, let you understand why I am where I am today. Well, my parents are both doctors. My father is a surgeon. My mother is a gynecologist. And as typically what happens in India, if parents are both doctors, by default, there is no other career choice for the children. But thankfully, my parents asked me when I was in 10th grade that what do you want to pursue forward? So I said, I will be happy to do anything, but I don't want to do medicine.
So they said, fine, if you don't want to do medicine, then go for engineering. I did my 11th, 12th in Science A group. I got into engineering. 4 years I studied my BTech. I don't know why. I was in my final year when one of my professors I went to and asked, I said, sir, what should I do next? He said, you should do MTech. I said, great. I joined MTech in structures. 2 years I did MTech. Why I did MTech, I don't know. Again, when I was in my final year of MTech, one of my professor who was teaching me for last 6 years got back to me and said, Mohit, technology education is not the right education for you. I said, okay, fine, thank you. You told me very quickly. I have just spent 6 years of my potential learning time of life in technology. And now I get to know that I'm not a technology person. Then what? He says, you should go for management. I said, fine. I gave CAT entrance exam. I got into, got calls from a couple of IIMs. I went for an interview at IIM Bangalore and they asked me a very interesting question. The professor sitting asked me, he says, Mohit, why do you want to do management? And believe me, at that age, I did not have any answer. And I was honest to tell him that, sir, I don't know anything about management. Only thing is, one of my professors asked me to give CAT entrance exam. I gave. And you invited me for, you know, for the interview. I came here and that's it. I know nothing more. Obviously, I was not selected. Finally, I did my master's in business from Nirma University Institute of Management. After passing out, I came into teaching. And I was fortunate to get opportunity to teach at some of the best institutions in the country, which include IIM Ahmedabad, IIM Bangalore, IIT Delhi, IIT Bombay, and so on and so forth. And during all this time when I had been teaching, I asked this same question to a lot of children. And I realized that majority of the children are really not knowing why they are doing what they are doing. That means wherever they are by chance, not by choice. And this research further went on and I realized that even majority of the parents, majority of the people in the society, whatever we are doing, wherever we are by chance, not by choice. So this was something which motivated me to get into counseling. I read a lot of books related to counseling, psychology. And that is there I realized that if a child or a candidate is given right guidance and understanding at the higher and higher secondary level in the school, a lot of time which children spend in investing or in turn wasting, studying what they really don't want to practice in their life can be saved. So this motivated me to come into counseling. And I've been counseling for the last 17 years. And today what I am sharing with you is a assessment tool which I have created for children connecting with me around the year. I speak to more than 1 lakh students in schools. I do personal counseling for more than, 4,000 to 5,000 students every year. And this tool which I'm sharing with you now, I'm sure will help you at least narrow down your choices, if not give you a unique choice for yourself. And I'm sure it will be of great help. Now, let us understand what this self-assessment tool is. I will take around 5 to 7 minutes in explaining you in detail what this self-assessment tool is all about. If you try to divide children, you will primarily be able to divide children in 3 categories. So I can say there are 3 different types of children, or there are 3 categories of children. The first category of children are children whom we call are academic oriented. I'm getting some responses, some parents are asking me to, talk on a mixed language. Great. So, apne Hindi English mix mein baat karte hain, because kafi sare parents jude hain, jinke liye English se zyada behtar Hindi aur English mix ka language hoga. So, I'm talking about the self-assessment tool. Self-assessment tool ka main baat kar raha hoon. Pahli category bachon ki jo hai, wo hai academic oriented. Ye wo bache hain, jinko padhne likhne mein, knowledge gain karne mein, books ke saath waqt bitane mein, educational videos dekhne mein, research karne mein bahut maza aata hai. They are children whom we say they are hungry for knowledge. Ye wo bache hain who are studious. They are always interested in books to gain knowledge.
and they love to spend long hours through books and or internet. These category of children are children who are known as academic oriented children. दूसरी कैटेगरी जो बच्चों की है उनको हम कहते हैं पीपल ओरिएंटेड। ये वो बच्चे हैं जिनको पढ़ने लिखने में उतना मजा नहीं आता है जितना दोस्तों को मिलने जुलने में, गप्पे मारने में, डिबेट करने में, आर्ग्यूमेंट करने में, इंटरेक्शन करने में, किसी ना किसी तरीके से किसी दूसरे ह्यूमन बीइंग के साथ इंटरैक्ट करने में बहुत मजा आता है। सो दे आर अ लिटिल फार फ्रॉम बुक्स, दे आर मोर इन टू इंटरैक्शन। तो हम कहते हैं दे आर सोशल क्रीचर्स, they can easily relate to people and they find it easy to interact and communicate even with strangers. This is the second category of children. And the third category of children is the category which we call creative oriented. Now, जैसे ही मैं creative orientation की बात करता हूँ, बहुत सारे लोगों के mind में आता है कि creativity मतलब drawing या creativity मतलब sketching. Yes, you are right, आप सही हैं, drawing, स्केचिंग, पेंटिंग, ये एक टाइप की क्रिएटिविटी है जिसको हम कहते हैं आर्टिस्टिक क्रिएटिविटी। क्रिएटिविटी दूसरे तरह की भी हो सकती है, जैसे परफॉर्मिंग क्रिएटिविटी है जिसमें सिंगिंग, डांसिंग, एक्टिंग आ जाता है। स्पोर्ट्स ऑल्सो फॉल्स इन द कैटेगरी ऑफ क्रिएटिविटी, देर कैन बी आउटडोर स्पोर्ट्स, इनडोर स्पोर्ट्स। देर इज डिजिटल क्रिएटिविटी जिसके अंदर फोटोग्राफी है, फिल्म मेकिंग है, एनिमेशन है, वेब डिजाइनिंग है। There can also be culinary creativity, जिसके अंदर cooking है, baking है, microwaving है. So there are different types of creativity. Basically, we can say कि जो practical oriented बच्चे हैं, जिनको practically hands-on काम करने में बहुत मजा आता है, those are the children whom we can categorize under creative oriented children. So they are children who are good at creative things like drawing, dance, art, craft, music, sports, acting, mimicry, and so on. And they are children who are always interested in doing new and innovative things. Inko kuch na kuch naya, kuch na kuch hatke karne mein bahut maza aata hai. And the best part is, sabse best part kya hai, ki ye tino orientation, academic orientation, people orientation, creative orientation, ये तीनों ओरिएंटेशन हर बच्चे में होती हैं। सबसे पहले हमको ये देखना है कि हमारे बच्चे का सबसे हाईएस्ट ओरिएंटेशन कौन सा है, सेकंड लेवल पे कौन सा है, थर्ड लेवल पे कौन सा है। ऐसे बच्चे भी होते हैं जिनकी दो ओरिएंटेशन एक लेवल पे होती है, तीसरी ओरिएंटेशन या उससे हायर या उससे लोअर लेवल पे होती है। ऐसे बच्चे भी होते हैं जिनकी तीनों ओरिएंटेशन एक बहुत प्यारा सा मिक्सचर होती है। So we say they are mixture of all three orientations. So, अगर पिछले 5 मिनट में जो भी पेरेंट्स या बच्चे मेरे साथ जुड़े हैं, उन्होंने carefully सुना है orientation का definition, तो I am sure आप सबको ये चीज जरूर पता लग गई होगी कि आपकी खुद की orientation क्या है, कौन सी ऐसी चीज है जो तीनों में से आप सबसे ज्यादा पसंद करते हैं, कौन सी सेकंड नंबर पे, कौन सी थर्ड नंबर पे। और करियर चॉइस करने के लिए इस फंडामेंटल ओरिएंटेशन का ध्यान रखना सबसे ज्यादा जरूरी है। तो सीधा चलिए साइंस ए ग्रुप की तरफ चलते हैं। टेंथ के बाद साइंस ए ग्रुप लेने से पहले मैं आपसे शेयर करता हूं, टेंथ के बाद हम सबको पता है इंडियन एजुकेशन सिस्टम में 4 ऑप्शंस अवेलेबल हैं, या तो साइंस ए ग्रुप जिसके अंदर प्राइमरी सब्जेक्ट्स आते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स, साइंस बी ग्रुप जिसमें प्राइमरी सब्जेक्ट्स हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, कॉमर्स जिसके अंदर अकाउंट, स्टैटिस्टिक्स, इकोनॉमिक्स और बिजनेस मैनेजमेंट के सब्जेक्ट्स आते हैं, और आर्ट्स या ह्यूमैनिटीज जिसके अंदर हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, सोशियोलॉजी, साइकोलॉजी, इस तरह के सब्जेक्ट्स आते हैं। ये टेंथ के बाद हमारे पास ऑप्शंस हैं। तो पहले मैं इन 4 ऑप्शंस को डिस्कस करूंगा और फिर आपको बाकी सब एलाइड ऑप्शंस के बारे में जानकारी दूंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं साइंस ए ग्रुप की। साइंस ए ग्रुप के अंदर जाने वाला बच्चा, सही बच्चा वो है जिसका एकेडमिक ओरिएंटेशन बहुत हाई है। तो अगर आप स्क्रीन पे देखें तो मैंने एकेडमिक ओरिएंटेशन का एक सिंबल बनाया है और उस सिंबल के अंदर मैंने लिखा है वेरी हाई, मींस मेरा एकेडमिक ओरिएंटेशन बच्चे का वेरी हाई होना जरूरी है। क्रिएटिव ओरिएंटेशन है या नहीं है बहुत फर्क नहीं पड़ता,
पीपल ओरिएंटेशन है या नहीं है बहुत फर्क नहीं पड़ता। तो साइंस ए ग्रुप में जाने के बाद नेशनल लेवल के एंट्रेंस एग्जाम्स कौन कौन से हैं? जेडब्ल्यू मेन, जेडब्ल्यू एडवांस, सबको मालूम है। बिगसैट, ये कुछ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज या इंस्टीट्यूशन हैं जो बहुत पुराने वेल एस्टैब्लिश्ड इंस्टीट्यूशन हैं, उनके खुद के एंट्रेंस एग्जाम हैं। जैसे बिट्स है, उनका खुद का एग्जाम है बिटसैट। वीआईटी वेलोर है, उनका खुद का एग्जाम है वीआईटी ट्रिपल ई। एसआईटी सिम्बाइसिस है। एसआरएम जेडब्ल्यू, अगेन मल्टी यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूशन इन द कंट्री। नरसिम्हन जी बॉम्बे, उनका खुद का एंट्रेंस एग्जाम है। देन देर आर फ्यू स्टेट वाइज एंट्रेंस एग्जाम, जैसे गुजरात के लिए गुजसेट है, महाराष्ट्र के लिए एमएसटी सीईटी है, कर्नाटका के लिए केईई सीईटी है, आंध्र प्रदेश के लिए एपी है, वेस्ट बंगाल के लिए उनका खुद का एंट्रेंस एग्जाम है। दे आर सम ऑफ द टॉप एंट्रेंस एग्जाम्स फॉर साइंस ए ग्रुप। अब साइंस ए ग्रुप में जाने के बाद कौन सी ऐसी डिग्रीज हैं जो बच्चा ले सकता है अगर उसको बेसिक इंजीनियरिंग दैट इज बीई या बीटेक नहीं करना? तो अगर आपको बीई या बीटेक नहीं करना, आप आर्किटेक्चर कर सकते हैं, प्योर साइंसेज के किसी भी एरिया में जा सकते हैं जिसके अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स तीनों आ जाते हैं। उसके अलावा स्टैटिस्टिक्स में आप जा सकते हैं, एग्रीकल्चर में जा सकते हैं, सीरीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फॉरेस्ट्री। आप बीटेक एलाइड एरियाज के अंदर फूड टेक्नोलॉजी में, डेयरी टेक्नोलॉजी में, बायोटेक्नोलॉजी में जा सकते हैं, इंटीरियर डिजाइन में, फैशन टेक्नोलॉजी में आप जा सकते हैं बीएफटेक, बीएससी कम्युनिटी साइंस या होम साइंस में जा सकते हैं, बैचलर ऑफ प्लानिंग कर सकते हैं, बीएससी फूड न्यूट्रिशन और डाइटेटिक्स में कर सकते हैं, आप बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन या मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन के एरिया में जा सकते हैं, बीएससी कंप्यूटर साइंसेस कर सकते हैं, बीटेक एलएलबी कर सकते हैं विच इज अ सिक्स ईयर कोर्स आफ्टर 12th, प्रोस्थेटिक्स और ऑर्थोटिक्स के एरिया में जा सकते हैं, ऑडियोलॉजी स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजी में जा सकते हैं, रिहैबिलिटेशन साइंसेस में जा सकते हैं। एंड अनदर वेरी इंटरेस्टिंग प्रोग्राम जो मैं ऑफ लेट काफी कम यूनिवर्सिटीज में है लेकिन देख रहा हूं ज्यादा से ज्यादा यूनिवर्सिटीज इसमें जाने की कोशिश कर रही हैं, क्योंकि इंजीनियरिंग एक थोड़ा वियर्ड ऑफ ब्रांच माना जाने लगा है या सोचने जाना लगा है मार्केट के अंदर। सो कुछ यूनिवर्सिटीज ने 10th के बाद स्ट्रेट अवे 6 साल का आपके बच्चों के लिए इंजीनियरिंग प्रोग्राम डिजाइन किया है जिसमें वो बच्चा 6 ईयर्स के अंदर डिप्लोमा प्लस बीटेक का डबल सर्टिफिकेशन लेके बाहर आ सकता है। सो दी 6 ईयर प्रोग्राम आफ्टर 10th कैन बी डिप्लोमा प्लस बीटेक। और एग्रीकल्चर में तो ये काफी समय से बीटेक एग्रीकल्चर में ये कोर्स अवेलेबल था, लेकिन अब काफी यूनिवर्सिटीज ने 10th के बाद रेगुलर इंजीनियरिंग के एरिया में जिसमें मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल, कंप्यूटर साइंसेस, इन सब में भी 10th के बाद 6 साल का डिप्लोमा प्लस बीटेक का इंटेग्रेटेड प्रोग्राम चालू कर दिया है। So you can look at that program. So next coming to B group, option B group के बच्चों के लिए क्या होना चाहिए orientation का? इनका academic और people, ये दोनों orientation बहुत high होने चाहिए। उनके बाद B group के अंदर entrance exam जो है उसकी क्या क्या options हैं, कौन सा entrance exam available है? Primarily medicine या dentistry में जाने के लिए नीट का एक कॉमन एंट्रेंस एग्जाम हो गया है पैन इंडिया। कुछ साल पहले तक ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज अपना खुद का एग्जाम लेता था, जिपमेर खुद का एग्जाम लेता था, लेकिन ये वाले इंस्टीट्यूशंस भी अब अंडर द डायरेक्टिव ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी ऑल हैव कम अंडर नीट विच इज कंडक्टेड बाई नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए। सो नीट बिकम्स कॉमन एंट्रेंस एग्जाम फॉर मेडिकल एंड डेंटिस्ट्री एरिया अक्रॉस इंडिया। और अब अगर किसी बच्चे को साइंस बी ग्रुप के बाद बेसिक एमबीबीएस में या मेडिसिन में नहीं जाना तो उसके लिए ऑल्टरनेट ऑप्शंस क्या क्या हैं? डेंटिस्ट्री में जा सकते हैं आप, आयुर्वेदा, यूनानी मेडिसिन, सिद्ध मेडिसिन, नेचुरोपैथी एंड योगिक साइंसेस, होम्योपैथिक, आप वेटरनरी साइंसेस और एनिमल हस्बेंड्री में जा सकते हैं, फिशरी साइंसेस में जा सकते हैं, you can go for bachelor of physiotherapy, pharmacy, bsc आप agriculture, sericulture, horticulture, forestry इन सब में जा सकते हैं, community और home sciences में जा सकते हैं, food nutrition और dietetics में जा सकते हैं,
प्रोस्थोटिक्स एंड ऑर्थेटिक्स में जा सकते हैं, ऑडियोलॉजी स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजी में जा सकते हैं, रिहैबिलिटेशन साइंस में, नर्सिंग में, मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी में, ऑप्टोमेट्री में, ऑक्यूपेशनल थेरेपी में, इन सब एरियाज में से किसी भी एरिया में आप जा सकते हैं. आई एम जस्ट टेकिंग अ ब्रेक फॉर 30 seconds. आई विल बी राइट बैक. Okay, so we finished with the B group. Now we move to the next option, that is the option of commerce. कॉमर्स के अंदर किस बच्चे को जाना चाहिए? बहुत सारे बच्चों से जब मैं कॉमर्स के बच्चों से बात करता हूँ, मैं पूछता हूँ बेटा कॉमर्स क्यों लिया, तो बोलते हैं कि सर साइंस लेना नहीं था, बहुत डिफिकल्ट था, और कॉमर्स हमको रिलेटिवली ईजी लगा तो इसलिए हमने ले लिया. जस्ट आपकी इंफॉर्मेशन के लिए आपसे शेयर कर रहा हूँ कि कॉमर्स के लिए बच्चे का एकेडमिक ओरिएंटेशन हाई होना जरूरी है. पीपल ओरिएंटेशन हो या नहीं हो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्रिएटिव ओरिएंटेशन हो या नहीं हो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एकेडमिक ओरिएंटेशन हाई होना ही पड़ेगा कॉमर्स के अगर प्योर लाइन में बच्चे को जाना है. और कॉमर्स के प्योर लाइन में नेशनल लेवल के टॉप एंट्रेंस एग्जाम कौन से हैं? नरसिम्हमजी का खुद का एंट्रेंस एग्जाम है बॉम्बे, एनपैट, क्राइस्ट यूनिवर्सिटी बैंगलोर का सीयूईटी, यूगेट करके एक नेशनल लेवल का कॉम्पिटेटिव एग्जाम है जिसमें बहुत सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज जुड़ी हुई हैं, जामिया मिलिया इस्लामिया का खुद का एग्जाम है, बीएचयू का खुद का एग्जाम है, दिल्ली यूनिवर्सिटी का खुद का एग्जाम है. दे आर ऑल डिफरेंट एग्जाम्स इन कॉमर्स एरिया. और ऑप्शंस प्लेन बीकॉम या बीकॉम ऑनर्स के बियॉन्ड आपके पास ऑप्शन क्या अवेलेबल है? आपके पास बीकॉम प्रोफेशनल अवेलेबल है, स्पोर्ट्स मैनेजमेंट है, आप बीकॉम कंप्यूटर साइंसेस कर सकते हैं, आप बीबीए के अंदर फाइनेंस या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या कंप्यूटर साइंसेस में जा सकते हैं, सेम बीएससी फाइनेंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंप्यूटर साइंसेस में जा सकते हैं, बैचलर ऑफ स्टैटिस्टिक्स में जा सकते हैं, बीबीए बिजनेस मैनेजमेंट रेगुलर 3 साल के प्रोग्राम में या 4 साल के ऑनर्स प्रोग्राम में जा सकते हैं, बीबीए प्लस एमबीए 5 साल का इंटीग्रेटेड प्रोग्राम उसमें जा सकते हैं, बीकॉम एलएलबी में जा सकते हैं, बैचलर ऑफ प्लानिंग में जा सकते हैं, कंप्यूटर एप्लीकेशंस में जा सकते हैं, बीए अलग अलग स्पेशलाइजेशंस में अवेलेबल हैं उनमें किसी में भी आप जा सकते हैं, बैचलर ऑफ सोशल वर्क में जा सकते हैं, और बैचलर ऑफ रूरल स्टडीज के अंदर आप जा सकते हैं. ये सारी ऑप्शंस आपके लिए अवेलेबल हैं कॉमर्स करने के बाद. नेक्स्ट, कॉमर्स के बाद अगर आपको हायर लेवल की सर्टिफिकेशंस में जाना है तो आप इवन सीए या सीएस, सीएफए, सीएफपी, सीडब्ल्यूए, सीआईए, एनएससी, बीएससी सर्टिफिकेशंस या एक्चुअरियल साइंस की सर्टिफिकेशंस कर सकते हैं. दीज आर दी ऑप्शंस जो कॉमर्स के बच्चों के लिए अवेलेबल है. नेक्स्ट आई कम टू व्हाट वी कॉल एज ह्यूमैनिटीज या आर्ट्स भी जिसको कहते हैं. ह्यूमैनिटीज और आर्ट्स में अगर बच्चे का एकेडमिक, पीपल और क्रिएटिव तीनों का प्यारा सा मिक्सचर है तो उस बच्चे को हम कहते हैं दैट चाइल्ड इज राइट फिट टू गो फॉर ह्यूमैनिटीज. ह्यूमैनिटीज में टॉप लेवल के एंट्रेंस एग्जाम्स कौन से हैं? सबसे पहला एंट्रेंस एग्जाम जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूं दैट इज HSEE, दैट इज द ह्यूमैनिटीज एंड सोशल साइंसेज एंट्रेंस एग्जाम. बहुत सारे बच्चों को, पेरेंट्स को नहीं ये मालूम, आईआईटी मद्रास जो है उनका एक खुद का ह्यूमैनिटीज और सोशल साइंसेज का अंडर ग्रेजुएट डिपार्टमेंट है जिसके अंदर एडमिशन JEE के थ्रू नहीं बल्कि इस एग्जाम के थ्रू होती है. इस एग्जाम का नाम है HSEE. उसके अलावा टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल साइंसेज का खुद का एग्जाम है, दिल्ली यूनिवर्सिटी खुद का एग्जाम ले रहा है, क्राइस्ट यूनिवर्सिटी खुद का ले रहा है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी खुद का ले रहा है. ये सब
ह्यूमैनिटीज या आर्ट्स के अंदर कंट्री में कुछ बेहतरीन एग्जाम्स हैं टॉप लेवल के, और ह्यूमैनिटीज के अंदर आप डेफिनेटली ह्यूमैनिटीज की अलग अलग स्पेशलाइजेशन जैसे साइकोलॉजी, फिलोसफी, पॉलिटिकल साइंस, सोशियोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, आर्कियोलॉजी, इन एरियाज में तो जा ही सकते हैं। उसके अलावा आप किसी भी इंडियन या फॉरेन लैंग्वेज में भी बीए कर सकते हैं, और ह्यूमैनिटीज का बच्चा सोशल वर्क में जा सकता है, रूरल स्टडीज में जा सकता है, फाइन आर्ट्स, विजुअल आर्ट्स, डिजाइन, वोकेशनल स्टडीज में जा सकते हैं, होटल मैनेजमेंट में भी बीए अवेलेबल है, कल्नरी आर्ट्स में है, बीए एलएलबी आप लॉ के प्रोग्राम में जा सकते हैं, मीडिया कम्युनिकेशन में जा सकते हैं, बीए इन डांसिंग और बीए इन एक्टिंग और बीए इन म्यूजिक उसमें जा सकते हैं, बीए इन स्पोर्ट्स मैनेजमेंट में जा सकते हैं, इवन बैचलर ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन में जा सकते हैं। ये सारे वो ऑप्शंस हैं जो ह्यूमैनिटीज के बच्चों के लिए अवेलेबल हैं। अब इस सेशन के अंदर काफी सारे पेरेंट्स और बच्चे जुड़े होंगे। अगर बच्चे ने ऑलरेडी 11th 12th का डिसीजन ले लिया है और वो डिसीजन लेने के बाद उसको ये फील हो रहा है कि उसने साइंस ए ग्रुप किया लेकिन अभी उसको इंजीनियरिंग नहीं करना, या साइंस उसने उसने मेडिसिन लिया, बी ग्रुप लिया, अभी उसको मेडिसिन नहीं करना, या कॉमर्स लिया है, प्योर कॉमर्स में नहीं जाना है, आर्ट्स लिया है, आर्ट्स में नहीं जाना है, उस केस में बहुत सारे ऐसे वर्टिकल्स हैं विच आर ऑल्टरनेट कोर्सेस जो स्टूडेंट्स के लिए ओपन है, अवेलेबल है। मैं उन सब वर्टिकल्स की ओरिएंटेशन आपसे शेयर करूंगा, जैसे मैंने साइंस ए ग्रुप, बी ग्रुप, कॉमर्स और आर्ट्स के अंदर क्या क्या ओरिएंटेशन होनी चाहिए वो आपसे शेयर की है, और उसके साथ साथ मैं आपको टॉप एंट्रेंस एग्जाम्स बताता रहूंगा, उनके अंदर की जो स्पेशलाइज्ड डिग्रीज हैं इसमें मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ एंट्रेंस एग्जाम्स की डिटेल आपसे शेयर कर रहा हूं। सबसे पहले एग्रीकल्चरल साइंसेस, इसके लिए मेरे को एकेडमिक ओरिएंटेशन बच्चे का हाई चाहिए, और इसके अंदर काफी कॉलेजेस नीट के थ्रू एडमिशन लेते हैं, ICAR काउंसिल है जो एग्रीकल्चर का, उसका खुद का एंट्रेंस एग्जाम है, JEE मेन के थ्रू कुछ इंस्टीट्यूशंस एग्जाम एंट्री देते हैं, गुजरात में जैसे काफी सारे एग्रीकल्चरल कोर्सेज की एंट्री गुजसेट के थ्रू है, उसी तरह मध्य प्रदेश में MP पैट है, पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का खुद का एग्जाम है, UP का खुद का स्टेट लेवल एंट्रेंस एग्जाम है, महाराष्ट्र का खुद का है, आंध्र प्रदेश का खुद का है, हरियाणा का खुद का है, छत्तीसगढ़ का खुद का है, तो ये सब अलग अलग एंट्रेंस एग्जाम है अगर किसी भी बच्चे को एग्रीकल्चरल साइंसेज में जाना हो। प्राइमरीली जैसे शायद आपने समझ लिया होगा, एग्रीकल्चरल साइंसेज में एग्रीकल्चर, सीरीकल्चर, हॉर्टिकल्चर और फॉरेस्ट्री, ये चार एरियाज आते हैं। इसकी आगे काफी सारी स्पेशलाइजेशंस हैं जैसे मैरी कल्चर, एक्वा कल्चर, फ्लोरी कल्चर एंड सो ऑन। सो इनमें से किसी भी एरिया में अगर आप जाना चाह रहे हैं तो आप एग्रीकल्चरल साइंसेज का एंट्रेंस एग्जाम देके उसमें जा सकते हैं। देन प्योर साइंसेज, प्योर साइंसेज के अंदर अगेन एकेडमिक ओरिएंटेशन काफी हाई चाहिए, और नेशनल लेवल के कुछ टॉप प्योर साइंसेज के एंट्रेंस एग्जाम्स कौन कौन से हैं, KVPY है, केंद्रीय विज्ञान प्रोत्साहन योजना, दैट इज द एक्चुअल नेम ऑफ दैट, देन यू कैन गो फॉर JEE मेन, JEE एडवांस्ड, नीट के थ्रू भी काफी सारे प्योर साइंसेज के कॉलेजेस एडमिशन लेते हैं डिपेंडिंग ऑन द स्पेशलाइजेशन। देन देयर इज अ टेस्ट नोन एज NEST, नेस्ट, बिटसेट, CMI विच इज द चेन्नई मैथमेटिकल इंस्टीट्यूट, ISI, ये ISI पाकिस्तान वाला नहीं है, दिस इज इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट, एंड क्राइस्ट यूनिवर्सिटी, दे आर सम ऑफ द टॉप यूनिवर्सिटीज जो अपना खुद का एंट्रेंस एग्जाम लेते हैं प्योर साइंसेज के एडमिशन के लिए। नेक्स्ट कम्स आर्किटेक्चर, अगर बच्चे का एकेडमिक और क्रिएटिव दोनों बेल्ट काफी अच्छे हैं तो वो आर्किटेक्चर में जा सकता है, उसमें एंट्रेंस एग्जाम प्राइमरीली है नाटा, जिसके अंडर 453 आर्किटेक्चर कॉलेजेस इन द कंट्री टेक एडमिशन, एंड देन कम्स JEE मेन पेपर 2, और उसके बाद आर्किटेक्चर एप्टीट्यूड टेस्ट, ये ऑप्शंस अवेलेबल हैं एंट्रेंस एग्जाम के बेसिस पे जो कॉलेजेस एडमिशन लेते हैं। Then you can also think of going for rehabilitation and paramedical sciences. अगर आपका academic और people ये दोनों bent काफी high हैं, तो आप paramedical CET दे सकते हैं, AIISH का entrance test दे सकते हैं,
वेस्ट बंगाल का अपना एंट्रेंस एग्जाम है, चिपमेर का अपना है, सीईटी का अपना है, क्राइस्ट यूनिवर्सिटी का अपना है. सो यू कैन गो फॉर ऑल दीज एंट्रेंस एग्जाम्स. नेक्स्ट, अगर आपका पीपल ओरिएंटेशन और एकेडमिक ये दोनों हाई है तो आप लॉ के बारे में भी सोच सकते हैं. और लॉ के लिए नेशनल लेवल पे एंट्रेंस एग्जाम्स कौन कौन से हैं? यू कैन गो फॉर क्लैट, जिसके अंडर 21 नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज आती हैं. देन कम्स आईलेट, जिसके अंडर नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली आता है. आप सिम्बाइसिस का एंट्रेंस एग्जाम दे सकते हैं, स्लैट क्राइस्ट यूनिवर्सिटी का, ब्लैट आप दे सकते हैं. भारतीय विद्यापीठ के लिए सीईटी अलग है, जामिया मिलिया का अलग है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का अलग एग्जाम है. ये अलग अलग एग्जाम्स हैं जो लॉ के अंदर आप दे सकते हैं नेशनल लेवल पे. नेक्स्ट आई टॉक अबाउट बिजनेस मैनेजमेंट. अगर आपका पीपल ओरिएंटेशन काफी हाई है और एकेडमिक ओरिएंटेशन एवरेजली अच्छा है, लेकिन आप काफी प्रैक्टिकली ओरिएंटेड स्टूडेंट हैं जिसको प्रैक्टिकल हैंड्स ऑन काम करने में मजा आता है, देन बिजनेस मैनेजमेंट कैन बी अ गुड ऑप्शन. और उसके अंदर नेशनल लेवल के एंट्रेंस एग्जाम्स कौन कौन से हैं? आईपीएम है, नरसिम्हाजी है, सिम्बाइसिस, दिल्ली यूनिवर्सिटी, मणिपाल यूनिवर्सिटी, भारतीय विद्यापीठ, जामिया मिलिया इस्लामिया, इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी. ये सारे नेशनल लेवल की यूनिवर्सिटीज हैं जिसके अंदर 3 साल या 5 साल के बीबीए या बीबीए एमबीए प्रोग्राम के लिए जो एंट्रेंस एग्जाम आप देके उन कॉलेजेस में जा सकते हैं. देन कम्स होटल मैनेजमेंट. अगर बच्चे का पीपल ओरिएंटेशन और क्रिएटिव ओरिएंटेशन, ये दोनों ओरिएंटेशन बहुत हाई है, एकेडमिकली वो ठीक ठाक है, तो होटल मैनेजमेंट उसके लिए काफी अच्छा कोर्स हो सकता है. उसके लिए एंट्रेंस एग्जाम्स जो अवेलेबल है, नेशनल काउंसिल ऑफ होटल मैनेजमेंट का जॉइंट एंट्रेंस एग्जाम है, वो दे सकता है बच्चा. IHM औरंगाबाद का खुद का एग्जाम है, मणिपाल एंट्रेंस टेस्ट जो वेलकम ग्रुप का मणिपाल में इंस्टीट्यूट है उसके लिए है. बैचलर ऑफ होटल मैनेजमेंट केटरिंग टेक्नोलॉजी कोर्स जो है इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी दिल्ली में, उसका खुद का एंट्रेंस एग्जाम है. क्राइस्ट यूनिवर्सिटी का खुद का एंट्रेंस एग्जाम है. महाराष्ट्र सीईटी अपना अलग एंट्रेंस एग्जाम लेता है महाराष्ट्र के कॉलेजेस के लिए. ओबरॉय ग्रुप एक एंट्रेंस एग्जाम और प्रोसेस रादर कंडक्ट करता है बाय द नेम ऑफ STEP स्टेप. और सिम्बाइसिस अपना खुद का एंट्रेंस एग्जाम लेता है. दे आर सम ऑफ द टॉप कॉलेजेस एंड एंट्रेंस एग्जाम्स फॉर होटल मैनेजमेंट इन द कंट्री. नेक्स्ट आई एम कमिंग टू लिबरल स्टडीज. लिबरल स्टडीज इज अ न्यूअर कॉन्सेप्ट इन इंडिया, जिसके अंदर बच्चा 2 से 3 साल दो साल पहले कॉमन सब्जेक्ट पढ़ता है, फिर तीसरे साल में स्पेशलाइजेशन ले लेता है. उसमें अगर आपका क्रिएटिव और पीपल ओरिएंटेशन दोनों हाई है तो आप लिबरल स्टडीज में जा सकते हैं. फ्लेम यूनिवर्सिटी है पूना में, जिसका खुद का एग्जाम है. अशोका यूनिवर्सिटी है सोनीपत में, खुद का एग्जाम है. सिम्बाइसिस पूना, खुद का एग्जाम. PDPU है गांधीनगर में, उनका खुद का एग्जाम है. नरसिम्हाजी बॉम्बे, खुद का एग्जाम है. कर्णावती यूनिवर्सिटी है गांधीनगर में, उनका खुद का एग्जाम है. जिंदाल यूनिवर्सिटी है अगेन सोनीपत में, उनका खुद का एग्जाम है. ये सारे एग्जाम्स लिबरल स्टडीज के लिए अवेलेबल है. नेक्स्ट इज मास कम्युनिकेशन. अगर कोई बच्चा लैंग्वेज में बहुत अच्छा है और उसका क्रिएटिव और पीपल ओरिएंटेशन अच्छा है तो वो मास कम्युनिकेशन के कोर्स में जा सकता है, जिसमें नेशनल लेवल के एंट्रेंस एग्जाम जेवियर्स बॉम्बे का खुद का एग्जाम है, सिम्बाइसिस है, मणिपाल है, क्राइस्ट यूनिवर्सिटी, दिल्ली यूनिवर्सिटी, इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी, MS यूनिवर्सिटी बड़ौदा. दे आर सम ऑफ द टॉप एंट्रेंस एग्जाम फॉर मास कम्युनिकेशन. नेक्स्ट इज इकोनॉमिक्स. अगर बच्चे का एकेडमिक ओरिएंटेशन बहुत अच्छा है, डेटा के साथ उसको काम करने में काफी मजा आता है, तो वो नेशनल लेवल के किसी इकोनॉमिक्स के कॉलेज में जा सकता है, जिसके अंदर नरसिम्हाजी बॉम्बे है, सिम्बाइसिस पूना है, इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी का BA इको का खुद का एंट्रेंस एग्जाम है, क्राइस्ट यूनिवर्सिटी, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, जामिया मिलिया इस्लामिया, BHU, इन सब के अपने अपने एंट्रेंस एग्जाम्स हैं. देन आई टॉक अबाउट सोशल वर्क. अगर बच्चे का पीपल ओरिएंटेशन बहुत अच्छा है, सोसाइटी के लिए वो कुछ काम करना चाहता है, तो वो नेशनल लेवल पे सोशल वर्क के लिए एंट्रेंस एग्जाम दे सकता है, जिसमें टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल साइंसेज का एंट्रेंस एग्जाम है और MSU बड़ौदा का अपना अलग एंट्रेंस एग्जाम है. नेक्स्ट आई कम टू कंप्यूटर एप्लीकेशंस. अगर बच्चे का क्रिएटिव और एकेडमिक ये दो बेंट आई हैं, काफी लॉजिकल है और कंप्यूटर के ऊपर बैठ के लंबे वक्त तक वो काम करने में कंफर्टेबल है, तो वो कंप्यूटर एप्लीकेशन के एरिया में जा सकता है, जिसके अंदर नेशनल लेवल पे एंट्रेंस एग्जाम्स जो अवेलेबल हैं वो हैं सिम्बाइसिस, क्राइस्ट यूनिवर्सिटी,
यूगेट के थ्रू काफी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज कंप्यूटर एप्लीकेशन में एडमिशन लेती हैं, इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी है दिल्ली में, भारतीय विद्यापीठ है पूना में, दे आर ऑल कंप्यूटर एप्लीकेशन यूनिवर्सिटीज जहां पे एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू एडमिशन होता है. नेक्स्ट आई कम टू डिजाइन. अगर बच्चे का क्रिएटिविटी बहुत अच्छा है, क्रिएटिव बेंट बहुत अच्छा है, तो वो डिजाइन के अलग अलग कोर्सेज के अंदर ज्वाइन कर सकता है, जिसमें एनआईडी अपना खुद का एग्जाम लेता है, डीएटी, यूसीड एक एग्जाम है, जीएटी और कैट का एग्जाम एनआईएफटी लेता है, सीड का एग्जाम है एसडब्ल्यूटी, यूआईडी यूनाइटेड वर्ल्ड इंस्टीट्यूट ऑफ डिजाइन खुद का एग्जाम लेता है, महाराष्ट्र अपना खुद का एग्जाम लेता है, बीएचयू खुद का एग्जाम लेता है. दे आर सम ऑफ द अगेन टॉप एग्जाम्स फॉर डिजाइन एंट्रेंस इन द कंट्री. देन इफ यू आर अगेन क्रिएटिव ओरिएंटेड और परफॉर्मिंग आर्ट में जाने में आपका काफी इंटरेस्ट है, जिसके अंदर प्राइमरीली तीन चीज आती है, डांसिंग, सिंगिंग और एक्टिंग, तो आप एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू अगेन बीएचयू में जा सकते हैं. क्राइस्ट यूनिवर्सिटी का खुद का एंट्रेंस प्रोसेस है, एमएसयू बड़ौदा का खुद का एंट्रेंस प्रोसेस है. स्पोर्ट्स के अंदर अगेन आप अगर काफी क्रिएटिव हैं, काफी स्पोर्ट्स ओरिएंटेड हैं, तो SMAT स्मैट करके एक एंट्रेंस एग्जाम है, या रिटन टेस्ट और फिजिकल फिटनेस टेस्ट इंदिरा गांधी जो नेशनल इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी ऑफ स्पोर्ट्स एंड फिजिकल साइंसेज है, दे टेक रिटन टेस्ट एंड PFT दैट इज फिजिकल फिटनेस टेस्ट. फाइनली आर्म्ड फोर्सेज में अगर आपको जाना है, आपका एकेडमिक ओरिएंटेशन डेफिनेटली हाई होना चाहिए, एंड मैंने बड़ा सा लिखा है फॉर ब्रेव हार्ट्स, तो दो एंट्रेंस एग्जाम है, बॉयज NDA नेशनल डिफेंस एकेडमी का एंट्रेंस एग्जाम देके 12th के बाद किसी भी डिफेंस फोर्सेस के एरिया में जा सकते हैं, वेदर इट इज आर्मी और एयरफोर्स और नेवी. और गर्ल्स जो हैं उनके लिए 12th के बाद का एंट्री प्रोसीजर डिफेंस फोर्सेस में नहीं है, तो गर्ल्स जो हैं वो कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज CDS का एग्जाम दे सकती हैं ग्रेजुएशन के बाद. बेसिकली CDS जो है ये दोनों के लिए एप्लीकेबल है, बॉयज और गर्ल्स के लिए, लेकिन NDA सिर्फ बॉयज के लिए एप्लीकेबल है. सो ये करके आप आर्मी या एयरफोर्स या नेवी किसी में भी जो सो टू से जा सकते हैं. लास्टली मैं आप लोगों से बात कर रहा हूँ कुछ स्किल बेस्ड ऑफ बीट कोर्सेज के बारे में, जिसके अंदर अगर बच्चे को किसी एक पर्टिकुलर स्किल में बहुत इंटरेस्ट है, तो वो DJ बन सकता है, VJ, RJ, आर्टिस्ट, पेंटर, स्कल्प्टर, कार्टूनिस्ट, म्यूजिशियन, डांस प्रोफेशनल, एस्ट्रोलॉजर, पामिस्ट, थेरेपिस्ट, योगा और जिम इंस्ट्रक्टर, फोटो और वीडियोग्राफर, इन सब एरियाज में से किसी भी एरिया में वो बच्चा जो है जा सकता है. एंड यू कैन थिंक ऑफ गिविंग दैट स्किल टू द चाइल्ड बाय अटैचिंग द चाइल्ड विद समबडी हु इज ऑलरेडी इनटू दैट प्रोफेशन. तो किसी के साथ अटैच करके आप पहले बच्चे को सिखा सकते हैं या बच्चा सीख सकता है, और उसके बाद वो एप्लीकेशन के ऊपर अपने आप को जो है अप्लाई कर सकता है. ये एक स्लाइड मैंने डाली है क्योंकि पूरी वर्ल्ड, पूरी दुनिया, पूरा हिंदुस्तान और डेफिनेटली मेरे साथ जुड़े हुए मेजॉरिटी लोग जो हैं वो भी सब आजकल कोरोना की बात किए बिना कोई भी चीज खत्म नहीं होती, ना हमारा दिन खत्म होता है ना हमारा काम खत्म होता है. तो मैंने कुछ ऐसे स्किल्स फाइंड आउट किए जो न्यू एज के किसी भी करियर की रिक्वायरमेंट बनेंगे और होंगे पोस्ट COVID-19. कोविड खत्म होने के बाद ये न्यू एज की जो न्यू नॉर्मल हम बात करते हैं उसके अंदर ये चीजें चाहिए ही चाहिए होंगी. तो उसमें से पहली चीज जो है बेसिक कंप्यूटर स्किल, और उस बेसिक कंप्यूटर स्किल के अंदर मैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड या ऑफिस या पावर पॉइंट उसकी बात नहीं कर रहा हूं, उसके आगे जाना पड़ेगा. अलग अलग टाइप्स की फाइल्स क्या होती हैं, डेटा ट्रांसफर कैसे हो सकता है, फाइल्स के फॉर्मेट कैसे चेंज किए जा सकते हैं, क्रॉपिंग या साइज रिडक्शन फाइल का कैसे होता है, उस लेवल का स्किल हर एक बच्चे को, हर एक कैंडिडेट को आना ही पड़ेगा. सेकेंड इज कम्युनिकेशन स्किल. चाहे आप इंट्रोवर्ट हैं या एक्सट्रोवर्ट हैं, लेकिन आपको अपना पॉइंट ऑफ व्यू पुट अक्रॉस करने के लिए, बातचीत करने की रिक्वायरमेंट पोस्ट कोविड सिचुएशन में प्राइमरीली डिजिटली पढ़ने ही वाली है. आपके कोई एक्सप्रेशन से आपको कोई जज नहीं कर पाएगा. और उसी के आगे कंटिन्यूएशन में मैंने लिखा है प्रेजेंटेशन स्किल. दैट मींस सिर्फ कंटेंट जरूरी नहीं है, जिस प्रोसेस के थ्रू आप अपने आप को प्रेजेंट करते हो वो प्रोसेस भी इनोवेट होना जरूरी है. फोर्थ थिंग व्हिच आई हैव पुट अप इज डिजिटल स्किल. प्री कोविड सिचुएशन में कोई भी कैंडिडेट जो था वो फिजिकल स्पेस में अपने आप को रखता था और
फिजिकल स्पेस के अंदर अपनी ब्रांडिंग या मार्केटिंग या अपनी प्रमोशन या नेटवर्किंग करता था, लेकिन अब पोस्ट कोविड सिचुएशन में मेजॉरिटी ऑफ द थिंग्स आर गोइंग टू मूव ऑन डिजिटल प्लेटफॉर्म्स, दैट मींस ऑन इंटरनेट, ऑन सोशल मीडिया. सो आपका डिजिटल स्किल जो है, चाहे पर्सनल ब्रांडिंग का है, मार्केटिंग का है, नेटवर्किंग का है, वो आना आपको बहुत जरूरी हो जाएगा. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, यू नीड टू बी वेरी अडेप्टेबल, फ्लेक्सिबल, एंड आई हैव रिटन वर्ड ऑनेस्ट. अभी की सिचुएशन में, पोस्ट कोविड सिचुएशन में, ऑनेस्टी जो है उसको डिजिटली प्रॉक्टर किया जाएगा. तो अगर आप एक बार अपनी ऑनेस्टी नहीं दिखा पाते या नहीं दिखाते, आप डिसऑनेस्ट हो जाते हैं, तो उसके नेक्स्ट लेवल पे कोई भी आपको डिजिटल वर्ल्ड के अंदर ट्रस्ट नहीं करेगा. सो इट इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट दैट यू पिक अप द ट्रेट ऑफ ऑनेस्टी एंड बी ऑनेस्ट टू योरसेल्फ एंड टू द पर्सन विद होम यू आर डीलिंग. दैट बिकम्स एन एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट ट्रेट, राइट? My last piece of advice to all the parents and children is, please don't blindly follow friends or trends. बच्चों के लिए especially है, don't follow friends, क्योंकि friends को भी आप ही के जितना पता है, आपसे ज्यादा नहीं पता. और हर बच्चा unique होता है, हर बच्चे का जो orientation का graph है वो अलग होता है. तो अगर आपके कोई friend science में जा रहे हैं या गए हैं, जरूरी नहीं है उसका बच्चे का ओरिएंटेशन ग्राफ आपके ग्राफ के साथ मैच करे. सो प्लीज डोंट ब्लाइंडली फॉलो फ्रेंड्स. और पेरेंट्स से मैं जनरली कहना चाहूंगा, प्लीज डोंट फॉलो ट्रेंड्स. क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स जनरली आके मेरे को ये चीज बोलते हैं कि सर आजकल मार्केट में कौन सा करियर सबसे अच्छा चल रहा है, या हमारे बच्चे के लिए एक अच्छा सा करियर बताओ. कोई भी करियर अच्छा या बुरा नहीं होता. जो करियर हमारे बच्चे की ओरिएंटेशन के साथ सही फिट बैठता है, वही करियर उस बच्चे के लिए बहुत बेहतरीन करियर बन जाएगा. और अगर वही करियर उस बच्चे के साथ मिसफिट होगा, तो वही करियर उस बच्चे के लिए एक मीडियोकर या बिलो एवरेज करियर बन जाएगा, राइट? फाइनली बिफोर आई क्लोज, आई वुड लाइक टू थैंक द कैलोरेक्स ग्रुप. आई वुड लाइक टू थैंक all the people who had been associated with the group. I would like to thank Unmesh ji, who has given me a lot of support in making sure that this session goes flawless, this session goes quite comfortable, I will like to thank Krishnan sir also, who has given me this opportunity to interact with all of you. Without wasting much time, मुझे लग रहा है कि अगर आपके कोई सवाल हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं. I'll be very happy to answer your questions. I am just trying to go through question link. अगर कोई आपका सवाल है तो I'll be more than happy to answer that question. Which course? First question I am picking up. Which course should be taken for becoming a conventional pilot? I think वो लिखना चाह रहे थे commercial pilot. देखिए, commercial pilot बनने के लिए दो तरीके available हैं. सबसे पहले 11th 12th में science A group जरूरी है, पहली चीज. दूसरी चीज जो है वो ये है कि या तो आप डिफेंस फोर्सेस ज्वाइन करके एनडीए के थ्रू एयरफोर्स ज्वाइन करिए. आपको कमर्शियल पायलटिंग की ट्रेनिंग जो है वो जो है एनडीए के थ्रू मिल जाएगी. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया विल बी स्पेंडिंग टाइम इन एंड मनी ऑन योर ट्रेनिंग, एंड बेस्ड ऑन दैट यू कैन गो अहेड एंड बिकम अ कमर्शियल पायलट. दूसरा तरीका क्या है कि आप 12th साइंस ए ग्रुप खत्म करने के बाद जो है you can get into a flying academy. Flying academy में 250 hours का जो है flying training आप लेके, और उसके बाद आप DGCA के Director General of Civil Aviation exams conduct करता है commercial piloting के. वो exam clear करेंगे तो आपको commercial pilot का license मिल जाएगा. उस license के basis पे then आप किसी भी commercial airlines के अंदर
अप्लाई करके जॉब कर सकते हैं. सो दैट इज द प्रोसेस ऑफ यू नो कमर्शियल पायलटिंग. थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच. लॉट ऑफ पीपल आर थैंकिंग मी, थैंक यू सो मच ऑल ऑफ यू. आई हैव ट्राइड टू गिव माई बेस्ट इन दिस सेशन. यू नो इफ देर इज एनी अदर क्वेश्चन. ओके आई थिंक देर इज अनदर क्वेश्चन विच आई विल पिक अप. हाउ टू बिकम अ साइकोलॉजिस्ट. सी वेरी सिंपल, 11th 12th में जो है ह्यूमैनिटीज लीजिए. ह्यूमैनिटीज के अंदर साइकोलॉजी का सब्जेक्ट डेफिनेटली लीजिए. उसके बाद BA साइकोलॉजी, फिर MA साइकोलॉजी. और जब आप मास्टर्स करेंगे साइकोलॉजी में, तो मास्टर्स के सेकेंड ईयर में आपसे चॉइस पूछा जाएगा. आपको क्रिमिनल साइकोलॉजी में जाना है, क्लिनिकल साइकोलॉजी में जाना है, पेशेंट साइकोलॉजी में जाना है, एडल्ट साइकोलॉजी में जाना है, चाइल्ड साइकोलॉजी में जाना है. वो स्पेशलाइजेशन आप करने के बाद अपने आप को एज अ साइकोलॉजिस्ट जो है वो फ्रेम कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं. दैट इज द वे ऑफ गेटिंग इनटू साइकोलॉजी. सो आई विल फाइनली टेक यू नो फाइनली कन्वे माय थैंक्स टू ऑल द पीपल हु हैड बीन यू नो हु हैव जॉइंड विद मी इन दिस सेशन. And you know, I will take a leave for the day. Thank you so much. अगर आपका और कोई question होगा, तो please you can post that question on my website. I'll be happy to answer that question to you because I am not getting any more questions. So I'll close the session here. Once again, thank you very much.